विदिशा में मंगलवार रात हुई बारिश से बुधवार की सुबह काफी ठंड बढ़ गई। शहर में सुबह घना कोहरा छाया रहा, वहीं तापमान में भी गिरावट दर्ज की गई। घने कोहरे के कारण दृश्य क्षमता बहुत कम हो गई थी। कुछ फीट दूर की चीजों को भी स्पष्ट देख पाना मुश्किल हो रहा था। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार ठंड के ऐसे हालात आगामी दिनों में भी बने रहने की आशंका है। तेज और घने कोहरे के कारण सड़क पर वाहनों की गति धीमी हो गई। वहीं कई ट्रेनें भी कोहरे के कारण अपने निर्धारित समय पर नहीं पहुंच पाई। सर, कोहरे के कारण एक्चुअल में क्या है, कोहरा ज़्यादा होने के कारण लाइट जला के बाइक चलानी पड़ रही है और बहुत तेज सर्दी पड़ रही है यहाँ पर। कुछ नहीं रहा नहीं, सामने का कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। ट्रेन की भी यही स्थिति है सर, कोहरे के कारण सभी लेट हो रही है और ट्रेन भी। जेएसआर टाइम्स के लिए विदिशा से अविनाश नामदेव की रिपोर्ट।